अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, आज हम रियाजी का जमात कच्ची का तीसरे दिन का सबक स्टार्ट करते हैं। तो प्यारे बच्चों, सबक शुरू करते हैं। हाउ, HO W, हाउ, HO W, हाउ। हाउ का मतलब कैसे। हाउ का मतलब कैसे। सी, पी नहीं बेटे, C A N, ऐसा ज्यादा ऐसा बोलो, ज्यादा जोर तो नहीं लगाओ। C A N, कैन। C A N, कैन। W E, वुई। W E, वुई। W E, वुई। B E, B B E, B K I N D, kind। K I N D, kind। T O, two। T O, two। O T H E R S, others। O T H E R S, others। अच्छा बेटे, अब देखो, अब हम इनके मैनी देखते हैं। तो पहले था हाउ, क्या था। HOW, हाउ। हाउ का मतलब था कैसे। हाउ का मतलब क्या था, कैसे। उसके बाद है कैन। कैन का बेटे मतलब होता है कर सकना, क्या। हाँ, बंदा जो काम कर सकता है उसके लिए लिखते हैं कैन, क्या, कैन। वुई का मतलब होता है हम। वुई का मतलब क्या होता है, हम। आवाज आपकी अब बिल्कुल लो हो गई। वुई का मतलब क्या है, हम। बी का मतलब होना। बी का मतलब काइंड। काइंड का मतलब होता है रहमदिल। रहम दिल। मेहरबान। टू, अदर, दूसरों के लिए। दूसरों के लिए। दूसरों के लिए। ठीक है बेटे। तो यहाँ पर बेटे देखो, हाउ कैन वी बी काइंड टू अदर, हम दूसरों के लिए मेहरबान कैसे हो सकते हैं। यहाँ पर बताया ये जा रहा है कि हम दूसरों के साथ मेहरबानी कैसे कर सकते हैं, शफकत कैसे कर सकते हैं, दूसरों के साथ प्यार कैसे कर सकते हैं, दूसरों के साथ जो है हम मेहरबान कैसे हो सकते हैं। ठीक है। तो बेटे देखें, हम कैसे हो सकते हैं, वो तरीके हम देखते हैं। क्या करते हैं, वो तरीके देखते हैं। तो बेटे पहला है बीइंग हैप्पी फॉर अदर्स। बीइंग हैप्पी फॉर अदर्स, दूसरों के लिए खुशी लेकर। दूसरों के लिए खुश होकर। पहला बेटे जो हमारा है काम, वो ये है कि हम दूसरों के लिए खुश हों। दूसरों के लिए क्या हों, दूसरे लोगों को खुश रखें। दूसरे लोगों को क्या रखें, ठीक है बेटे। तो दूसरा है बेटे सिंग नाइस। सिंग नाइस टू अदर्स। इसका मतलब बेटे ये है कि हम दूसरों से अच्छे अंदाज में बातचीत करें।
या उन्हें जो बात करें आराम से करें, ठीक है। जी हाँ। हम दूसरों के साथ आराम से बात करें, ठीक है। कैसे बात करें? आराम से, ठीक है बेटे। जी हाँ। उसके बाद तीसरा जो है हमारा अच्छी जो बात है वो ये है स्माइलिंग। स्माइलिंग का मतलब ये है कि मुस्कुराएं, ठीक है। जी हाँ। दूसरों को देखकर हम मुस्कुराएं, दूसरों को खुश रखने के लिए क्या करें? उन्हें देखकर उन्हें मुस्कुराएं, ठीक है। जी हाँ। क्या करें? मुस्कुराएं। मुस्कुराए। उसके बाद जो चौथी बात है बेटे वो है हम क्या करें? यूजिंग गुड मैनर्स। यूजिंग यूजिंग गुड मैनर्स, अच्छे अदाब या तरीके इस्तेमाल करें, ठीक है। यानी हम जो है अच्छे तरीके इस्तेमाल करें, हम गंदे काम ना करें, अच्छे काम करें, ठीक है प्यारे बच्चों। उसके बाद प्यारे बच्चों जो अगली बात है वो है जी लिसनिंग। लिसनिंग लिसनिंग टू अदर। इसका मतलब बेटे ये है कि हम दूसरों की बात सुनने, हम दूसरों की बात दूसरों की जो बात है हम सुनने, अपनी बातें सारी ना सुनाएं। जो बात कर रहा है पहले उसकी बात सुने, फिर हम क्या करें? अपनी बात करें, ठीक है। जी हाँ। बेटे क्या करना है, जब बंदा कोई बात कर रहा हो, जब कोई आदमी या कोई बच्चा बात कर रहा हो तो पहले उसकी बात सुननी है कि वो क्या बात कर रहा है, उसके बाद खुद अपनी बात करनी है। इसको बोलते हैं लिसनिंग टू अदर, ठीक है। जी हाँ। अच्छा, उसके बाद बेटे नेक्स्ट ऐसे जो अगला काम है वो है जी इनकरेज। इनकरेज अदर। दूसरों की हौसला अफजाई करें। इसमें बेटे वो कह रहा है कि अब अगर कोई बच्चा अच्छा काम करता है, बच्चा अच्छा काम करता तो है। उसे कहना है शाबाश बेटे शाबाश, वेरी गुड वेरी गुड। इसको बोलते हैं इनकरेज, ठीक है बेटे। जी हाँ। जो बच्चा गंदा काम करे उसे कहें बैड, गंदी बात है, बुरी बात है, ऐसा नहीं करना चाहिए था, ठीक है। जी और हाँ। और जो अच्छा काम करे उसको वेरी गुड शाबाश, बच्चे को इनाम दो भाई, बच्चे ने अच्छा काम किया, ठीक है। इसको बोलते हैं इनकरेजिंग। इसको क्या बोलते हैं? इनकरेजिंग अदर। अदर इनकरेजिंग इनकरेजिंग अदर। अदर। इसके बाद बेटे जो अगला काम है जो हम दूसरों के साथ कर सकते हैं वो है वर्किंग टूगेदर। वर्किंग टूगेदर। इसका मतलब बेटे ये है कि हम मिलकर काम करें। क्या करें? मिलकर काम करें। अब एक बच्चा काम कर रहा है, दूसरा बच्चा उसको देख कर उसकी मदद करे, उसे कहे भैया रुको मैं भी आपके साथ काम करवाता हूँ, मैं भी आपके साथ काम करवाता हूँ, आप अकेले काम कर रहे हो थक जाओगे, ठीक है। जी हाँ। बच्चा क्या कहेगा भैया मैं भी आपके साथ काम करवाता हूँ, आप अकेले काम करते हुए थक जाओगे, मैं आपकी मदद करता हूँ, ठीक है। जी तो हाँ। इसके बाद जो इससे अगला काम है वो है जी ऑफरिंग हेल्प। हाँ जी, अगर किसी को मदद की जरूरत हो तो उसकी हेल्प करनी है, मदद करनी है, ठीक है। जी हाँ। अब देखो एक बच्चा है वो बैग उठा रहा है, उसका बैग भारी है, क्या है? भारी है। उससे नहीं उठाया जा रहा तो दूसरा बच्चा कहे भैया प्यारे भैया आपको बैग पहना दूं, मैं आपको बैग पहना दूं, ठीक है। जी हाँ। तो ये क्या है? ऑफरिंग हेल्प है। ये क्या है? ऑफरिंग हेल्प। या एक बच्चा जो लिख रहा है, काम लिख रहा है, कॉपी पर नहीं लिख सकता, छोटा बच्चा है, तो फिर साथ में जो बड़ा बच्चा बैठा होगा वो क्या कहे? वो कहे छोटे भैया आपको लिखना सिखाऊं, क्या कहे? छोटे भैया आपको मैं लिखना सिखाऊं। तो ये बेटे होता है ऑफरिंग हेल्प। क्या होता है? ऑफरिंग हेल्प। उसके बाद जो हमारी आखिरी बात है बेटे वो है जी टेकिंग केयर। टेकिंग केयर टेकन केयर ऑफ ऑफ अदर। अदर। दूसरे लोगों का दूसरे लोगों का
ख्याल रखना है, ख्याल रखना, दूसरे लोगों को क्या करना है, ख्याल रखना। ठीक है बेटे। जी तो हाँ। देखो ये हमारी थी, हम दूसरों के साथ मेहरबान कैसे हो सकते हैं, दूसरों के साथ शफकत कैसे कर सकते हैं। तो पहला काम, पहले अभी ना हमारा सबक बेटे ख़त्म होने वाला है, हम ये बातें ना दोहराते हैं, ये एक दफ़ा फिर बताते हैं। पहला काम क्या है, दूसरों को खुश रखना है, दूसरों को। खुश रखना। दूसरी बात ये है कि उनसे उनसे प्यार से बात करनी है, उम्दा तरीके से बात करनी है, ठीक है जी प्यारे हाँ। बच्चों। उसके बाद हमारे पास अच्छे तरीके से बात करनी है, अच्छे तरीके से बात करनी है। उसके बाद है स्माइलिंग, उसके बाद मुस्कुराना है, उसके बाद क्या करना है, मुस्कुराना। उसके बाद ये है लिसनिंग टू अदर, दूसरों की बात गौर से सुननी है, दूसरों की बात। गौर से सुननी है। उसके बाद है इनकरेज अदर, दूसरों की हौसला अफजाई करनी है, दूसरों की। हौसला करनी है। उसके बाद दूसरों की मदद करनी है, दूसरों की। मदद करनी है। उसके बाद ये है कि दूसरों का ख्याल रखना है, ठीक है बेटे। जी तो ये हाँ। हमारा आज का सबक खत्म हुआ, हमें इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़। बाय, बाय। अल्लाह हाफिज़।